गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई संजय कुमार गुप्ता वेलकम टू यू ऑल इन दिस अकाउंटेंसी क्लास। लेट्स स्टार्ट टुडेज टॉपिक। इन लास्ट वीडियो वी हैव डिस्कस अबाउट प्रोडक्ट मेथड एंड आई हैव गिवन यू ए प्रैक्टिस क्वेश्चन एंड द क्वेश्चन वाज धवन ड्रॉइंग्स वर एज फॉलोज ऑन डिफरेंट डेट्स। On 1st May 2019, he withdrew rupees 30,000. On 31st August 2019, he withdrew rupees 20,000. On 1st November 2019, he withdrew rupees 25,000. On 1st January 2020, he withdrew rupees 50,000. And on 31st March 20, he withdrew rupees 10,000. Rate of interest was 12% per annum. What is the solution for this question? Let's check. First we will draw a table. First column will be of date of drawing, second will be amount of drawing, third will be period in months, and fourth will be product. The withdrawing which was made on 1st May 2019, rupees 30,000, period will be 11 months and product will be 3,30,000. We will multiply 30,000 with 11. On 31st August 2019, it was 20,000, period will be 7 months. We will multiply 20,000 and 7, the product will be 1,40,000. Then the next drawing was on 1st November 2019, rupees 25,000, period will be for 5 months. We will multiply 25,000 with 5, it will be 1,25,000. Next drawing was on 1st January 2020, rupees 50,000, period will be 3 months. We will multiply 50,000 into 3, it will be 1,50,000. And last 31st March 2020, drawings was rupees 10,000 and period will be 0. Students, please notice this thing. The drawing was made on 31st of March. We count period till 31st March. But here, date of drawing is 31st March and accounting year ending also is on 31st March. So, the period in months is 0 and if you multiply 0 with any amount, the result will be 0. So, in this equation, product will be 0. Then sum of product, we will add up all these. Sum of product will be 7,45,000. Formula: sum of products into rate of interest divided by 100 into 1 by 12. 7,45,000 into 12% into 1 by 12. The answer will be 7,450 rupees. Let's start today's topic, that is average method. Students, we have discussed total two methods till now. First is simple method and second is product method. Simple method we have used where we were making drawings one or two times in a year. Product method we are using when there are multiple drawings on different dates, then we are using product method. Now this is the last method, that is average method. Where this method is used? So let's see where this average method we will use. This method is used when following two conditions are fulfilled. First, amount of drawings are the same throughout the year. And second, the time difference between drawings are the same. इसका मतलब यह है students, average method आपको वहां काम में लेना है जहां आप drawings का amount same रखते हैं. आप जब भी drawings करते हैं आप एक same amount का drawing करते हैं. आप जैसे अगर आप 10,000 रुपए निकाल रहे हैं तो जब भी आप दोबारा drawing करेंगे उस साल आप 10,000 ही निकालेंगे. आप drawings के amount में कोई change नहीं होगा. Second, जो time difference होगा दूसरी drawings के बीच में या हर दो drawings के बीच में जो time difference होगा वो same रहेगा. जैसे
आप हो सकता है हर महीने निकालते हो, तो आप अप्रैल में भी 10,000 रुपए निकालेंगे, मई में भी 10,000 निकालेंगे, जून में भी 10,000 निकालेंगे। इस तरह से जो टाइम गैप होगा दो ड्रॉइंग्स के बीच में वो हमेशा सेम रहेगा। वहां पे आपको एवरेज मेथड यूज करना होता है। आपको फॉर्मूला देख लेते हैं, इसका वही फॉर्मूला है जो आप सिंपल मेथड में आप जो फॉर्मूला लर्न कर चुके हैं, टोटल ड्रॉइंग्स इंटू रेट ऑफ इंटरेस्ट अपॉन 100 इंटू एवरेज मंथ डिवाइडेड बाय 12। बस यहां पे जो ध्यान देना है आपको, सिंपल मेथड के अंदर मैंने सिर्फ मंथ अपॉन 12 लिखा था, यहां मैंने एवरेज मंथ अपॉन 12 लिखा है आपको, बस इसी चीज को ध्यान देना है। एवरेज मेथड में जो लास्ट वाला जो इक्वेशन है एवरेज मंथ, इसी चीज को हमें फोकस करना होता है कि ये एवरेज मंथ हमें कैसे निकालना है, बाकी पूरा ये सिंपल मेथड की तरह ही फॉर्मूला यूज होता है। आगे देख लेते हैं ये एवरेज मेथड के क्वेश्चन का जो पैटर्न आता है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में वो किस पैटर्न पे आता है। तो एवरेज मेथड की जो क्वेश्चन पैटर्न है वो दो इक्वेशन पे ज्यादा बेस रहते हैं, ये मंथली एवरेज इक्वेशन का क्वेश्चन आता है आपके, या क्वार्टरली एवरेज इक्वेशन वाला क्वेश्चन आता है आपके। तो एवरेज मेथड को हम इन दो मेथड से ज्यादा अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं मंथली एवरेज इक्वेशन से अगर क्वेश्चन आता है तो आपको कैसे करना होता है, समझ लेते हैं। देखिए मंथली एवरेज इक्वेशन क्वेश्चंस कम्स इन द फॉलोइंग लैंग्वेज, हमें कैसे पता लगेगा कि ये मंथली एवरेज का क्वेश्चन है या ये एवरेज मेथड का एक क्वेश्चन है और एवरेज में भी हमें मंथली से करना है। तो मैं एक क्वेश्चन की लैंग्वेज आपको बता देता हूं कि इसमें क्वेश्चन किस लैंग्वेज से आता है। जैसे मैंने एक एग्जाम्पल लिया है आपके लिए, विराट कोहली विड्रू रूपीज 5,000 एट द बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ, जहां पे भी आपके एवरी मंथ एवरी क्वार्टर आ जाता है आपको ध्यान देना है कि ये एवरेज वाला इक्वेशन या एवरेज मेथड वाला क्वेश्चन है ये। तो यहां पे देखिए विराट कोहली ने 5,000 रुपए निकाले हैं, 5,000 रुपए का ड्राइंग किया है हर महीने के बिगिनिंग में, हर महीने के शुरुआत में किया है उसने, तो एवरी मंथ आ गया, यानी वो सिर्फ 5,000 नहीं निकाल रहा है, वो हर महीने 5,000 निकाल रहा है। वो बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ यानी जब भी ईयर स्टार्ट हुआ उसने अप्रैल में 5,000 निकाला, मई में 5,000 निकाला, जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, हर महीने 5,000 रुपए निकाले हैं, यानी टोटल 60,000 निकाले हैं। लेकिन कहने का तरीका इसका क्या है, इसको मंथली इक्वेशन में बना के कह रहा है कि वो हर महीने के शुरुआत में 5,000 रुपए निकालता है। देन रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग इज 12% पर एनम एंड कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग। अब आपको पता पड़ जाएगा कि यहां पे एवरी शब्द आ रहा है, बिगिनिंग और एंड या मिड आ रहा है, तो आपका क्लिक हो जाना चाहिए आपके माइंड में कि हाँ ये अब हमें एवरेज मेथड से करना है, और एवरेज मेथड में भी एवरी मंथ आ रहा है तो हमें मंथली इक्वेशन वाला ये क्वेश्चन है उस फॉर्मूले के थ्रू हमें करना है। तो आगे देखते हैं इसके रूल्स। देखिए जब मंथली एवरेज का क्वेश्चन आएगा तो क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल मल्टीप्लाई द मंथली ड्रॉइंग्स टू 12। ध्यान दीजिए मैंने अभी आपको बताया कि 5,000 रुपए का ऊपर इक्वेशन दिया हुआ है विराट कोहली वाले एग्जाम्पल में, लेकिन ये 5,000 रुपए नहीं है ड्रॉइंग, टोटल ड्रॉइंग 60,000 है। कैसे, 5,000 को आप मल्टीपल करेंगे 12 से। इसने उस 60,000 को मंथली इक्वेशन में बना के कहा था इसलिए उसने 5,000 रुपए कहा। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं, जैसे सपोज कीजिए आपके स्कूल की फीस 48,000 सपोज कीजिए ईयर का है, पर हम इसे कई बार मंथली इस तरह से कह देते हैं कि हमारे तो हर महीने की फीस 4,000 रुपए है। इसका मतलब ये नहीं कि स्कूल हमसे 4,000 रुपए ले रहा है, इसका मतलब है कि हर महीने स्कूल हमसे 4,000 रुपए फीस की चार्ज करता है। टोटल फीस तो वही 48,000 हो जाएगी 12 से मल्टीपल करने पे। सेम टू सेम वही इक्वेशन है आपकी। सेकेंड रूल है इसका, एवरेज मंथ भी विल बी कैलकुलेटेड एज फॉलोज। देखिए सिंपल मेथड और इसमें जो डिफरेंस है वो इसी चीज का था कि वहां पे सिर्फ मंथ था और यहां हमने एवरेज मंथ लिखा है। अभी एवरेज मंथ आप कैसे निकालेंगे, नॉर्मली जो आपके क्वेश्चन आता है वो एट द बिगिनिंग ऑफ मंथ का आता है या एट द मिड ऑफ मंथ का आता है या एट द एंड ऑफ मंथ का आएगा। देखिए या तो जो क्वेश्चन इक्वेशन होगी वो ऐसा रहेगा कि आपने महीने के शुरुआत में ड्रॉइंग करी है या महीने के मध्य में ड्रॉइंग करी है या महीने के लास्ट में या एंड में आपने ड्रॉइंग करा है। तो आप ये फॉर्मूला है जिसको आप याद कर सकते हैं, मैं अभी बता भी दूंगा कि ये 6.5 महीने 6 महीने और 5.5 महीने किस तरह से आए हैं, पर आपको ये दिमाग में भी याद कर लेना है। अगर आपके मंथली इक्वेशन में बिगिनिंग में ड्रॉइंग्स हो रही है तो आप 6.5 मंथ 6.5 महीने का आप एवरेज मंथ का इंटरेस्ट लगाते हैं, अगर आपने मिड ऑफ मंथ में ड्रॉइंग करी है तो आप 6 मंथ्स का आप एवरेज ड्रॉइंग लगाते हैं, और आपने अगर मंथ के एंड में ड्रॉइंग करी है तो आप 5.5 मंथ का आप एवरेज मंथ का ड्रॉइंग लगाते हैं।
अब इस वाले क्वेश्चंस को अगर हम सॉल्व करें तो देखिए, सबसे पहले आप 5000 रुपए को 12 से मल्टीपल करें क्योंकि मंथली इक्वेशन थी, एक महीने की 5000 रुपए ड्रॉइंग करिए तो 12 महीने में टोटल 60000 रुपए ड्रॉइंग कर लिया, और फिर आप फॉर्मूला लगाएंगे 60000 आपकी टोटल ड्रॉइंग हुई और 12% का आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है। अब वही मंथ अपॉन 12 है। अब ध्यान दीजिए, विराट कोहली ने जो ड्रॉइंग करा है वो तो अप्रैल में भी करा है, मई में भी करा है, जून में भी करा है, हर महीने करा है। तो आप या तो पूरे 12 सिंपल मेथड से करेंगे तो पूरे 12 बार करिए, आप 12 बार फॉर्मूला लगाइए, अप्रैल ड्रॉइंग का अलग, मई की ड्रॉइंग का अलग, जून का, तो बहुत लंबी इक्वेशन हो जाएगी। आप प्रोडक्ट से करते हैं तो भी वो लंबा होगा क्योंकि आपको 12 बार लिखना पड़ेगा। आप टेबल बनाएंगे 5000 को, फिर अप्रैल महीने का निकालेंगे, फिर मई का निकालेंगे, फिर आप प्रोडक्ट मेथड और फॉर्मूला लगाएंगे तो वो भी बहुत लेंदी होगा। लेकिन जब आप एवरेज मेथड में आते हैं, चूंकि ड्रॉइंग का अमाउंट सेम है, टाइम डिफरेंस सेम है, तो आप एक लाइन में आंसर ला सकते हैं। जो भी मैंने अभी सॉल्यूशन लिखा है बी पॉइंट में, 60000 × 12/100। अब देखिए, बिगिनिंग ऑफ मंथ में मैंने ऊपर बताया था 6.5 महीने का आपको इंटरेस्ट लगाना होता है, तो 6.5/12 सीधा आंसर आ जाएगा आपका 3900। यानी पूरे 12 महीने की जो ड्रॉइंग्स हुई, उस पूरे 12 महीने की ड्रॉइंग्स का 12 बार जो ड्रॉइंग्स हुई अलग अलग डेट्स को, लेकिन टाइम डिफरेंस सेम था, आपने एक फॉर्मूले से ही आंसर ला दिया, दैट इज 3900। अब बच्चों यही आ रहा है आपके दिमाग में, सर ने 6.5 महीने क्यों दिए, 6 महीने कैसे निकाला, 5.5 महीने कैसे निकाला, तो हम इसको समझ लेते हैं कि 6.5 महीने कैसे आए हैं। ध्यान दीजिएगा बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये। कैलकुलेशन ऑफ एवरेज मंथ, देखिए एवरेज मंथ के अंदर मैंने भी बताया आपको 3 इक्वेशन है, बिगिनिंग ऑफ मंथ है, मिड ऑफ मंथ है और एंड ऑफ मंथ है। तो ये बिगिनिंग ऑफ मंथ में 6.5 महीने का आप कैसे निकाल रहे हैं ये हम कैलकुलेशन में आपको बता देता हूं। देखिए, विराट कोहली ने हर महीने के शुरुआत में 5000 रुपए निकाले, क्वेश्चन ये था अपना। विराट कोहली ने हर महीने के शुरुआत में, एट द बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ, ही विड्रॉ रुपीज 5000। तो इसका मतलब उसने 1 अप्रैल को शुरुआत का मतलब एक तरह, उसने 1 अप्रैल को विड्रॉ किया 5000 का, उसमें 12 महीने का इंटरेस्ट लगेगा। फिर सेकंड उसने 1 मई को किया, उसमें 11 महीने का इंटरेस्ट बनता है। थर्ड विड्रॉ उसने फिर 1 जून को किया होगा, 10 मंथ्स का इंटरेस्ट लगेगा उसमें। फोर्थ उसने 1 जुलाई को किया, 9 मंथ्स का लगता है। फिफ्थ उसने 1 अगस्त को किया, 8 मंथ्स का लगेगा। सिक्स ड्रॉइंग उसकी 1 सितंबर को ही, 7 मंथ्स का लगेगा उसमें। सेवंथ विड्रॉ उसने 1 अक्टूबर को किया, 6 मंथ का लगेगा उसमें इंटरेस्ट। एट्थ ड्रॉइंग उसकी 1 नवंबर को ही, 5 मंथ्स का इंटरेस्ट लगेगा उसमें। नाइन्थ विड्रॉइंग उसकी 1 दिसंबर को ही, 4 मंथ्स का इंटरेस्ट लगेगा। 10th विड्रॉ उसका 1 जनवरी को हुआ, 3 मंथ्स का लगेगा। 11th ड्रॉइंग्स उसकी 1 फरवरी को ही, 2 मंथ्स का इंटरेस्ट लगेगा उस पर। और लास्ट, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर मार्च में एंड होता है, बिगिनिंग में विड्रॉ कर रहा है, तो लास्ट विड्रॉइंग उसका उस साल 1 मार्च को रहा होगा, 1 महीने का उसका इंटरेस्ट लगेगा। देखो, उसने टोटल 12 बार ड्रॉइंग्स करा, तो ये हर ड्रॉइंग्स के महीने इस तरह से निकल रहे हैं। तो आप इतना लंबा चलोगे तब तो बहुत बड़ा क्वेश्चन हो जाएगा, बहुत बड़ा आंसर हो जाएगा, आपके टाइम बहुत ज्यादा कंज्यूम हो जाएगा, और प्रोडक्ट मेथड के अंदर भी ये बहुत लेंदी इक्वेशन हो जाएगी। लेकिन आप एवरेज मेथड में करते हैं तो आपको सिर्फ 2 स्टेप ध्यान में रखनी है। पहले मंथली इक्वेशन थी तो 12 से मल्टीपल किया, सेकंड आपको एवरेज मंथ निकालना होता है, एवरेज मंथ कितना आएगा। तो यहां पे जो 12 महीने की अलग अलग ड्रॉइंग्स है, इन 12 महीनों का फिर आप जो मंथ आपने लिखे है 12, 11, 10, 9, 8, 7, इनका एवरेज ले लेते हैं। आप एवरेज कैसे लेंगे, टोटल आप करते हैं तो ये आपका 78 मंथ्स होता है इन सबका। अब एवरेज करने के लिए आपके टोटल जो मंथ हो गए वो 12 महीने हो गए, तो ये 12 से अगर आप इसको डिवाइड कर दोगे तो आपका एवरेज मंथ 6.5 आ जाता है बच्चों आपके यहां पे। ओके, ड्रॉइंग्स में कोई चेंजेस नहीं था इसलिए आप एवरेज मेथड से यूज कर सकते हैं, आंसर आपका सेम आएगा। इस सेम क्वेश्चन को आप सिंपल मेथड से करेंगे, सेम आंसर आएगा। प्रोडक्ट मेथड से करेंगे, सेम आंसर आएगा। एवरेज मेथड से करेंगे, सेम आंसर आएगा आपका। डिफरेंस क्या है, जो टाइम कंज्यूम होगा वो सबसे कम टाइम कंज्यूम होगा आपका एवरेज मेथड में। विद इन ए मिनट और लेस देन ए मिनट आपका आंसर आराम से आ जाएगा अगर आप एवरेज मेथड का यूज करते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा बिगिनिंग ऑफ मंथ से आप 6.5 महीने जो मैंने लिखा था अभी वो कैसे आया। आगे समझते हैं, मिड ऑफ मंथ हो तो कैसे आएगा आपके। देखिए, अगर सैम विराट कोहली अगर मिड ऑफ द मंथ विड्रॉ करता तो उसके अंदर फिर आपको 6 मंथ का एवरेज इंटरेस्ट निकालना होता। अब वो मिड ऑफ मंथ लेने पे 6 मंथ कैसे आएगा वो समझ लेते हैं। अगर विराट कोहली मंथ के मिड में ड्रॉइंग्स करता है तो पहली ड्रॉइंग जो करेगा वो हर महीने की मिड में अगर ड्रॉइंग कर रहा है तो पहली ड्रॉइंग जो करेगा ध्यान देना वो 16 अप्रैल को होगी, क्योंकि मिड जो होगा अप्रैल का वो 15 तारीख तक आधा महीना हुआ, 16 अप्रैल से हाफ मंथ स्टार्ट, सेकेंड हाफ मंथ आपका स्टार्ट हो जाता है। तो वो मंथ के मिड में कर रहा है तो 16 तारीख को पहला विड्रॉ होगा आपके,
तो 16th अप्रैल को आपने जो विड्रॉ किया उस पर 11.5 मंथ्स का इंटरेस्ट लगेगा। फिर नेक्स्ट हर हर महीने की वो 16 को ही होगा, वो तो 16th मई को होगा, उस पर 10.5 मंथ्स का इंटरेस्ट लगेगा। 16th जून को फिर जो करेंगे उस पर 9.5 मंथ्स का लगेगा। 16th जुलाई को जो करेंगे उस पर 8.5 मंथ्स का लगेगा। और 16th अगस्त को जब आप करेंगे ड्रॉइंग्स तो उस पर 7.5 मंथ्स का इंटरेस्ट लगेगा। सो ऑन चलता रहेगा आपकी 16 सितंबर पे 6.5, एंड ये सो ऑन इस तरह से जब आप मार्च तक आएंगे तो मार्च में लास्ट में आपका 16 मार्च है तो 0.5 मंथ, आधे महीने का इंटरेस्ट लगेगा। इसमें भी सेम आप सम अप कर लेंगे, टोटल 72 मंथ्स हुआ। और इसको आप एवरेज निकालने के लिए आपने 12 महीने की ड्रॉइंग्स का मंथ निकाले हैं तो 12 से आप डिवाइड कर देंगे तो ये 6 मंथ आ जाता है बच्चों आपकी। लास्ट देखते हैं फिर इसी में, अगर विराट कोहली ने एट द एंड ऑफ मंथ ड्रॉइंग की होती तो फिर 5.5 मंथ्स का निकलता है बच्चों इंटरेस्ट। वो 5.5 मंथ्स कैसे आएगा वो भी हम देख लेते हैं। अगर विराट कोहली एट द एंड ऑफ एवरी मंथ, एट द एंड ऑफ एवरी मंथ अगर वो विड्रॉ कर रहे होते तो पहला विड्रॉ जो होता वो आपका 30th अप्रैल को होता है, क्योंकि महीने का लास्ट 30 अप्रैल होता है तो उस पर आपका 11 महीने का इंटरेस्ट बनता है। सेकेंड विड्रॉ फिर वो 31st मई को करते, उस पर 10 मंथ्स का इंटरेस्ट बनता है। थर्ड विड्रॉ फिर वो 30th जून को करते, उस पर 9 मंथ्स का बनता है। फोर्थ विड्रॉ वो 31st जुलाई को करते, उस पर 8 मंथ्स का इंटरेस्ट बनता है। फिर फिफ्थ विड्रॉ वो 31st अगस्त को करते, 7 मंथ्स का बनता है, एंड सो ऑन। फिर आप इसको कंटिन्यू करेंगे तो लास्ट में जो आएगा आपका 31st मार्च, वही 31st मार्च से 31st मार्च का डिफरेंस 0 महीने का होगा, इस पर 0 मंथ का इंटरेस्ट लगेगा। और फिर जब इसका टोटल करेंगे तो 66 होता है। एवरेज निकालेंगे आप इसका तो ये आपका 5.5 मंथ्स होगा। ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, ये 78 लिखा हुआ है यहाँ पे, ये दिस इज नॉट 78, इज 66, टाइपिंग मिस्टेक है, सॉरी फॉर दैट। ये 66 को आप डिवाइड करेंगे 12 से तो ये आपका 5.5 मंथ्स आएगा। तो ये इस तरह से आपको एवरेज मंथ इस तरह से निकाले जाते हैं। तो शॉर्ट वे में आप इसको याद कर सकते हैं, बिगिनिंग ऑफ मंथ हो तो 6.5 लेना होता है आपको, मिड ऑफ मंथ हो तो 6 लेना होता है, और एट द एंड ऑफ मंथ हो तो आपको 5.5 लेना होता है। एक इसका शॉर्टकट मेथड भी होता है बच्चों, जो मैं फिर कभी आगे वीडियो में भी डिस्कस कर लूंगा, जिसके अंदर आप सिर्फ चाहें तो फर्स्ट और लास्ट ड्रॉइंग को आप ले सकते हो। जैसे फर्स्ट ड्रॉइंग आपकी 30 अप्रैल को थी, उस पर 11 महीने का लगता है, और जो लास्ट ड्रॉइंग करी आपकी वो 31 मार्च को, उस पर 0 महीने का है। आप सिर्फ पहली और लास्ट, वेरी फर्स्ट एंड लास्ट वन, उन दोनों ड्रॉइंग्स को लेकर के भी आप एवरेज निकाल सकते हो। तो अगर आप इसको देखते हैं तो जैसे 11 महीने लोगे आप और लास्ट में 0 महीने लेंगे तो 11 + 0 कितना होगा, 11, और 2 महीनों का लिया फिर आपने तो 11 + 0 11, 11 को आप 2 महीने 2 से डिवाइड करेंगे तो आपका 5.5 आ जाएगा। तो आप इसको इस शॉर्टकट मेथड से भी कर सकते हैं, जिसमें फर्स्ट विड्रॉल मंथ प्लस लास्ट विड्रॉल मंथ्स डिवाइडेड बाय 2 करेंगे आप, तो उससे भी आपका एवरेज मंथ शॉर्ट मेथड से आ जाता है। तो वो भी मैं कभी आगे वीडियो में डिटेल में बता दूंगा आपको, बट अभी आपको मैंने समझा दिया कि 6.5, 6 और 5.5 कैसे आया है। आई होप आपने अच्छे से समझ लिया होगा, किसी को कोई डाउट नहीं होगा। नेक्स्ट, अब जो मंथली एवरेज क्वेश्चन है उसको इलस्ट्रेशन से समझ लेते हैं बच्चों। देखिए एक एग्जाम्पल है, आप ध्यान से समझ लेना। आयुष्मान विड्रू ₹3,000 एट द मिड ऑफ एवरी मंथ, रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग इज 12% पर एनम, कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग। देखिए अब कैसे पता पड़ा कि हमें कौन से मेथड से करना है, लिखा हुआ है एट द मिड ऑफ एवरी मंथ, मिड ऑफ एवरी मंथ, एवरी मंथ आ गया है, मिड आ गया है, यानी एवरेज मेथड से आपको करना है। अब एवरी मंथ है तो यानी हर महीने निकाला है, हर महीने निकाला है तो पहले टोटल ड्रॉइंग्स को 12 से मल्टीपल करेंगे तो 3,000 × 12, 36,000। नेक्स्ट फिर फॉर्मूला लगा देंगे, टोटल ड्रॉइंग हो गई आपकी 36,000, रेट ऑफ इंटरेस्ट है 12%। अब यहां मिड में निकाला था तो मैंने क्या बताया था, बिगिन में 6.5, मिड में 6, तो 6 / 12 आंसर आ जाएगा आपका 2,160। देखिए बड़ा सिंपल है, एक लाइन में ही आपका आंसर आराम से आ जाता है। पूरे 12 महीने के ड्रॉइंग्स का आपने एक फॉर्मूला लगाया और एक लाइन में आंसर आ गया आपका। चलिए एग्जाम्पल टू ले लेते हैं। एग्जाम्पल टू है, देखिए खुराना विड्रो ₹10,000 एट द एंड ऑफ एवरी मंथ, रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग 12% पर एनम, कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग। सेम प्रोसेस है, फर्स्ट ऑफ ऑल 10,000 विल बी मल्टीप्लाई बाय 12, टोटल ड्रॉइंग्स विल बी 1,20,000, देन पुट दिस वैल्यू इन द फॉर्मूला,
टोटल ड्रॉइंग आपकी 1,20,000 है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका 12% है। अब देखिए यहां पे एंड ऑफ एवरी मंथ है, एंड के अंदर आपको 5.5 मंथ्स का लेना होता है, तो ये 5.5 डिवाइड बाय 12, तो ये आपका आंसर आ जाएगा 6,600। आई होप आपने दोनों इलस्ट्रेशन अच्छे से समझ लिया होंगे। नाउ इट इज योर प्रैक्टिस वर्क, क्वेश्चन नंबर 1 ये आप नोट कर लीजिए और आपको घर पे प्रैक्टिस करना है। दो क्वेश्चन दे रहा हूं मैं आपको। क्वेश्चन 1 इज ऋत्विक विड्रू ₹20,000 एट द बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ, रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग इज 15% पर एनम, कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स। बिगिनिंग की इक्वेशन दी है मैंने एवरी मंथ में। एंड सेकेंड क्वेश्चन, रोशन विड्रू ₹30,000 एट द मिड ऑफ एवरी मंथ, रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग इज 18% पर एनम, कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग। दीज आर द टू क्वेश्चन दैट यू आर टू प्रैक्टिस एट योर होम। आई होप यू हैव फोकसली व्यूड दिस वीडियो एंड काइंडली पे अटेंशन प्रॉपरली वाइल वॉचिंग द वीडियो एंड डू प्रैक्टिस एट योर होम। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।